والصلاة والسلام على رحمة للعالمين سيدنا ونبينا وقائدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه إلى يوم الدين. قال الله عز وجل في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الذين إذا قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. معزز السامعين، قابل احترام بزرگوں، پیارے بچوں، پردہ نشین خواتین، آپ سبھی کو میرا اسلام تحیہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم. آج کا ہمارا موضوع اچھے مومن کی سچی صفات. معزز سامعین، قبل اس سے کہ ہم اس موضوع کے تعلق سے کہیں اور سنیں، ہم میں سے ہر ایک کو چاہیے کہ دل کی گہرائیوں سے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا شکر بجا لائے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے یقیناً ہمیں اتنی نعمتوں سے نوازا ہے کہ اگر ہم ہر لحاظ سے جو ہم سے حیثیت میں، صحت میں کم ہے، ان سے اگر موازنہ کریں گے تو ہمیں پتہ لگے گا کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے ڈھیر سارے احسانات ہم پر. ان سارے احسانات میں ایمان کی دولت سب سے بڑی. ایک لمحے کے لیے آپ سوچیں کہ ساری دنیا ہمارے پاس ہے، ساری دولت ہمارے پاس ہے، ساری شہرت و عزت ہمارے پاس ہے، اگر ایمان کی دولت نہیں ہے تو کیا اللہ سبحانہ وتعالی ہماری دولت کو، ہماری شہرت کو، ہماری عزت کو قبول فرمائے؟ کیا ہم دنیا و آخرت میں کامیاب ہو سکیں گے؟ ہرگز. اس لیے ایک شخص کا عذر ایک ایسے شخص سے ہوا جس کی بینائی جا چکی، دونوں آنکھ نہیں، اور دونوں ہاتھ کٹ چکے تھے، اور دونوں پیروں سے بھی محروم. اس کے باوجود وہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا شکر ادا کرا، الحمدللہ الذی عافانی مما ابتلی به غیری وفضلنی علی کثیر مما خلق. کہ میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا بھرپور شکریہ بجا لاتا ہوں کہ جن فتنوں میں دوسروں کو اللہ نے مبتلا کیا ہے، مجھے ان فتنوں سے بچا لیا. اور اللہ نے کئی ساری چیزوں کو پیدا کیا ہے، کئی ساری مخلوقات اللہ کی ہیں، ان سارے مخلوقات میں اللہ
फजीलत की। तो गुजरने वाले उस शख्स को ताज्जुब हुआ कि भाई किस बात का तुम शुक्रिया अदा कर रहे हो, दुनिया की रंगरलियों को, खूबसूरतियों को देखने के लिए तुम्हारे पास बिनाई नहीं है, दोनों आंख से तुम अंधे हो, दोनों हाथ से महरूम हो, दोनों पैर से महरूम हो, किस बात का शुक्रिया अदा कर रहे। जो अहम अहम नेमतें हैं वो सारी नेमतें, वो सारे आजा अल्लाह ने तुमसे छीन लिए हैं, फिर किस बात का शुक्रिया अदा कर। उस वक्त उस शख्स ने कहा قلبن شاکرا, بہت سے لوگ زبان سے اللہ سبحانہ وتعالی ذکر کرتے ہیں, سبحان اللہ بھی بول دیتے ہیں, الحمدللہ بھی بولتے ہیں, ماشاء اللہ بھی بولتے ہیں, انشاءاللہ, لیکن دل خالی رہا جذبے سے. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس دل میں اللہ کا ذکر نہیں ہے وہ مردہ. اور کھنڈر کتنا ہی بڑا کیوں نہ, کوئی جا کر اس میں بسنے کی کوشش کرتا ہے؟ چنانچہ اس نے کہا وَقَلْبًا شَاكِرًا, اللہ نے مجھے شکر گزار دل. الحمدللہ جب ہم ہماری زبان سے دہرائیں تو یہ الفاظ زبان کی نوک سے نہیں دل کی گہرائی سے, الحمدللہ بخیر, الحمدللہ میں صحت یاب, الحمدللہ اللہ نے مجھے اولاد سے نوازا ہے. دل کی گہرائیوں سے اللہ سبحانہ وتعالی کا شکر ہمیں ادا کرنا چاہیے. اس کے بعد اس نے کہا وَجَسَدًا صَابِرًا, ساری مصیبتیں لیکن اللہ نے مجھے ایسا جسم دیا ہے کہ ان ساری مصیبتوں کو وہ برداشت کر. تو اس وقت اس کے الفاظ تھے الہی لو سوت علی البلاء صب ما زادت فیک الا حب, اے میرے پروردگار اگر تو مجھ پر مصیبتوں کو موسلادھار بارش کی طرح بھی برسائے تیرے لیے میرے دل میں محبت ہی ہو, تیرے لیے میری محبت اور بڑھے. ایسے الفاظ آدمی کہہ پاتا ہے اتنی ساری مصیبتوں کے بعد, اس کا دل ایمان سے معمور ہوتا ہے. ایوب علیہ السلام کی زندگی کو آپ لے, کیا تھا ان کے پاس, جتنا ساتھ سب جو ہے اللہ سبحانہ وتعالی نے امتحان کے طور پر اسے لے, دولت کی, اولاد کی, ساری چیزیں, اور سارا جسم بیماری کا شکار, اور سارے جسم میں کیڑے پڑے. اللہ سے درخواست کرتے ہیں, کیا درخواست کرتے ہیں, اللہ میری زبان کو صحیح سلامت. کیوں؟ دیکھیں آج ہماری سوچ کیا ہے, ہمارا ہاضمہ اچھا ہونا چاہیے, ہماری باڈی اچھی ہونی چاہیے, ہمارا گھر اچھا ہونا چاہیے, لیکن ایوب علیہ السلام اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے کیا مانگ رہے ہیں کہ اللہ میری زبان کو صحیح سلامت رکھنا تاکہ میں اس زبان سے ذرا زندہ.
और सारा जिस्म कीड़ों से भरा हुआ है, लेकिन जुबान से अल्लाह सुभान तआला का शुक्र अदा कर रहे हैं, अल्लाह सुभान तआला जिक्र कर रहे हैं। चुनांचे महज़ सामईन हमारे दिलों में अल्लाह सुभान तआला के कहीं ये ईमान बैठ जाना चाहिए। माज़िन फिया हुक्म, मेरा जो भी मामला है जिंदगी का, जो भी मैं बनने वाला हूं या बनूंगा, या मेरी जिंदगी में जो भी चीज मुझे मिलेगी, माज़िन फिया अल्लाह सुभान तआला हो चुका। और अल्लाह ने हुक्म कर दिया है अदनुन फिया कदा को, बहुत से लोग फैसले को तो मान लेते हैं लेकिन दिल से नहीं मानते। यहां एक मोमिन की सिफत को नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें याद दिला रहे हैं कि जहां तुम अल्लाह के फैसले को मान रहे हो अदनुन फिया कदा, वहां इस बात को भी दिल में बिठा लो कि तुम्हारे तय अल्लाह सुभान व तआला ने जो भी फैसला किया है वो बराबर फैसला, वो इंसाफ पर मबनी फैसला। अगर ऐसे हम बने, हमारी सिफात ऐसी बनी, तो उन लोगों में हमारा शुमार होगा जिसका मैंने शुरू में आयत के जरिए तिलावत फरमाया, अल्लज़ीना इज़ा असाबतहुम मुसीबा, जिंदगी से जुड़ी हुई, चाहे वो सेहत के एतबार से हो सकती है, खानदान के एतबार से हो सकती है, आल के एतबार से हो सकती है, आयाल के एतबार से हो सकती है, माल के एतबार से, जिंदगी की कोई भी मुसीबत, कोई भी रुकावट हमें तकलीफ देती है, अगर हम सबर कर लेते हैं और अल्लाह सुभान व तआला का जिक्र कर लेते हैं, तो अल्लाह सुभान व तआला फरमाते हैं कि उन पर अल्लाह की खास रहमत होगी, अल्लाह सुभान व तआला की खास इनायत उनके साथ होगी, और राह रास्त पर भी वही लोग होंगे, और अल्लाह सुभान व तआला की रहमत जैसे मूसलाधार बारिश बरसती है ऐसे उन पर। तो माज़ा सामईन, आज इस्लाम को बदनाम करने की पूरी कोशिश हो रही, मुसलमानों को परेशान करने की सारी जो है कोशिशें हो रही, कहीं डिबेट के जरिए मुसलमान को परेशान किया जा रहा है, कहीं मुंतदीन को लाकर जो है इस्लाम पर जो है दाग या इस्लाम पर कीचड़ उछालने की कोशिश की जा रही है, या मुअक्किदीन को या कुछ किस्म खास किस्म के उलमा को लाकर जो बिक चुके होते हैं उनके जरिए मुसलमानों को टॉर्चर किया जा रहा है, तरह तरह के आजमाइशें मुसलमानों के साथ आजमाई जा रही है। लेकिन अगर हमारा ईमान मजबूत रहा, हमारा यकीन मजबूत रहा, अल्लाह सुभान व तआला पर हमारा भरोसा अगर मजबूत रहा, दुनिया इधर की उधर हो जाए, हम अपने रास्ते से नहीं हटेंगे, क्योंकि आफाकी दीन इस्लाम है। अगर कुछ लोग इस्लाम से मुंतज हो जा रहे हैं तो मुखलिस लोग अल्हम्दुलिल्लाह हजारों के हजार हर दिन जो अल्हम्दुलिल्लाह इस्लाम में कबूल कर रहे हैं, तो मायूस होने की जरूरत नहीं है, गम करने की जरूरत नहीं है, ला तहज़न, मामला कितना भी संगीन क्यों ना हो जाए, कितना ही क्यों ना बिगड़ जाए, हमारे सारे मामलात को सही करने वाली जात अल्लाह सुभान व तआला की जात मौजूद है। अल्लाह सुभान व तआला फरमाते हैं अलैसल्लाहु बिकाफिन अब्दा, बंदे के सारे मामलात को सुधारने के लिए क्या है अल्लाह काफी, काफी हमारे लिए अल्लाह काफी। चुनाचे हमारे ईमान को हमें मजबूत करना चाहिए, अल्लाह से हमारे ताल्लुक को हमें मजबूत करना चाहिए, अल्लाह सुभान व तआला पर भरोसा हमारे दिलों के अंदर जो है घर कर लेना चाहिए। तो माज़ा सामईन, ये भी सिफात मोमिन की है, बहरहाल कुछ बातें इस जमीन में आ गई अच्छी मोमिन की सच्ची सिफात अल्हम्दुलिल्लाह। हमारे भाई मंसूर साहब ने जो आयत तिलावत की है, जो कुरान की सूरतुल फातिहा की बाद में शुरू की आयत है, इन्हीं आयत में अल्लाह सुभान व तआला ने अच्छे मोमिन की पांच सच्ची सिफात बयान की, पांच सच्ची सिफात अल्लाह सुभान व तआला ने
इन आयतों में शुरू की इन आयतों में अल्लाह सुभान व तआला ने बयान फरमाए हैं जिसमें वाज़ह समईन अल्लाह सुभान व तआला फरमाते हैं الذين يؤمنون بالغيب الذين يؤمنون بالغيب मोमिन की सच्ची सिफत क्या अच्छे मोमिन की वो गैब पर ईमान रखता है। याद रखिए वो गैब पर ईमान रखता है। जन्नत उसने नहीं देखी लेकिन मानता है कि जन्नत है। जहन्नम उसने नहीं देखी लेकिन मानता है कि जहन्नम है। अल्लाह सुभान व तआला की जात उसने नहीं देखा लेकिन पूरा उसको यकीन है कि अल्लाह सुभान व तआला मौजूद है। इसीलिए आपको मालूम है कि अल्लाह सुभान व तआला फरिश्तों से पूछते हैं कि इन महफिलों में बैठकर इन मजालिस में रहमान के मजालिस में बैठकर मेरे बंदे चाहते क्या हैं। तो फरिश्ते कहते हैं अल्लाह तेरी जन्नत को चाहते। अल्लाह सुभान व तआला पूछते हैं क्या उन्होंने जन्नत देखा मेरी जन्नत को उन्होंने देखा। फरिश्ते कहते हैं नहीं। अगर देखते तो उनकी कैफियत देखी होती। तो फरिश्ते फरमाते हैं और ज्यादा जन्नत के शौक में वो तड़प रहे। बात समझ में आ रही है। ये कोई बाहर का आदमी हमें समझाने की जरूरत नहीं। हदीस हमें समझा रहे हम जन्नत को देखे बगैर जन्नत के लिए तड़प रहे। जन्नत उनकी नियामत का शौक हमारे दिलों में। उसके बाद अल्लाह सुभान व तआला जो कि सारी चीजों का इल्म रखने वाले हैं दिलों के भेद को भी जानने वाले हैं फिर सवाल करते हैं किस चीज से वो डर रहे हैं किस चीज से वो बचना चाहते हैं। फरिश्ते फरमाते हैं कि वो जहन्नम से डरते हैं जहन्नम से बचना चाहते हैं। अल्लाह सुभान व तआला फिर से सवाल करते हैं कि कभी उन्होंने जहन्नम को देखा उसके खतरनाकी का अंदाजा भी है उनको। फरिश्ते कहते नहीं उन्होंने जहन्नम को नहीं देखा और ना ही उसके खतरनाकी का अंदाजा उन्हें। तो अल्लाह सुभान व तआला फरमाते हैं अगर वो जहन्नम को देख लेते तो उनकी कैफियत कैसी। तो फरिश्ते कहते हैं और भी ज्यादा वो मुताब हो जाते और भी ज्यादा वो जहन्नम से बचने की कोशिश करते जहन्नम से डरते। तो अल्लाह सुभान व तआला फरमाते हैं कि ये खुशखबरी उन्हें सुना दो कि मेरी रहमत को मैंने उनके लिए लिख दिया है और जन्नत उनके लिए मैंने लिख दी है और जहन्नम से उनको छुटकारा। इस मजलिस से ऐसे उठो कि अल्लाह सुभान व तआला तुम्हारे सारे गुनाह माफ करे। इतनी प्यारी मजलिस है। इन मजालिस में शरीक होना मोमिन की सिफत है ये समझे पाले। क्यों फरिश्ते तलाश में होते हैं। किसके तलाश में होते हैं? गुनहगार मोमिन की तलाश में नहीं होते। सिफात उस सिफात के हामिल जो लोग होते हैं ऐसे मोमिनों की तलाश में फरिश्ते होते हैं। फरिश्तों का ग्रोह होता है दुनिया के चप्पे चप्पे में कोने कोने में फरिश्तों का ग्रोह होता है। किसकी तलाश कर रहे हैं? इन मजालिस की तलाश कर रहे हैं। इन मजालिस में कौन शरीक हो रहा कौन बैठ रहा और इन मजालिस को घेर लेते। कैसा घेर लेते मालूम है? जमीन से लेकर आसमान जमीन से लेकर आसमान तक इनके कोई मुसीबत नहीं होती। और अल्लाह सुभान व तआला अपने बिल्कुल करीबी फरिश्तों के सामने आपका मेरा हम सबका तज़किरा कर रहे हैं। इससे बड़ी खुशनसीबी क्या है? इससे बड़ी क्वालिटी हमारी क्या है? क्या काफी नहीं है कि अल्लाह सुभान व तआला हमारा जिक्र करे? थोड़ी देर के लिए सोच लें कि इस मुल्क का बादशाह एक प्रोग्राम में शरीक होता है और हजारे हजारों लोगों के मजमे में आपका नाम लेकर इसी फीलिंग मिल जाती है। या दुनिया को सबसे बड़ा हुक्मरान ही ले जाए अगर आपका नाम लेकर पुकारता है इसी फीलिंग। अल्लाह कौन है? अहकमुल हाकिमीन है। अल्लाह कौन है? रब्बुल आलमीन है। अगर वो हमारा नाम ले हमारा तज़किरा अपने करीबी फरिश्तों के पास करते हैं इससे बढ़कर खुशनसीबी क्या है? क्या इस खुशनसीबी को हम तक हम महदूद करें? नहीं नहीं बल्कि इसको बांटना चाहिए हमारे साथ और लोगों को हमें लाने की कोशिश करना चाहिए।
ना जमात समय। इसमें सबसे पहली सिफत जो मैंने बयान की है अल्लदीना युमिनून बिल गैब, समझ गए ना, अल्लदीना युमिनून बिल गैब, अल्लाह सुभान व तआला गैब, फरिश्ते गैब है क्या, जन्नत गैब, लेकिन हम कहते हैं जन्नत हक, अन्नार हक, जन्नत हक है जहन्नम हक है, मानते ही थे। अब कुछ लोग ऐसे निकले हैं जो इस्लाम पर कीचड़ उछालने के फिक्र में हैं, वो कहते हैं कि ये नाम लिए बगैर ये जिस भगवान को मानते हैं उसको ना हम देख सकते हैं, ना छू सकते हैं, ना चख सकते हैं, ना महसूस कर सकते। हाँ, हमारा जो मजहब है वो हर चीज को भगवान मानता है, हर चीज में भगवान को मानता है, ऐसा मजहब दुनिया में। माज़ सामईन, याद रखें इस बात को, हर चीज भगवान है, खुदा है, ये भी गलत। हर चीज में खुदा है, ये भी गलत। जो कुछ है सब खुदा का है। ना हमें वहदतुल वजूद का कायल होना है, ना ही वहदतुल शुहूद का कायल होना है। ये थियरी उनकी है, हमारी थियरी तौहीद। हमें इस किस्म के तकारीर सुनकर अफसोस का शिकार, परेशानी का शिकार नहीं, बल्कि वल्लज़ीना आमनू अशद्दु हुब्बन लिल्लाह, हर एक अपने माबूद के साथ मोहब्बत करता है। तो माबूद कुछ भी हो सकता है, उसके ख्वाहिशात हो सकती है, कोई पत्थर हो सकता है, दरख्त हो सकता है, कोई जानवर हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, उसका अपना माबूद, उससे उसकी अकीदत बंदी है और उससे वो उसकी मुझसे मोहब्बत करता है। लेकिन अल्लाह सुभान व तआला फरमाते हैं कि मेरे जो बंदे, मेरे जो मानने वाले हैं वो सबसे जलाल है। वल्लज़ीना आमनू, जो ईमान वाले हैं, जिनके पास कुछ भी नहीं है, ईमान की दौलत है, अशद्दु हुब्बन लिल्लाह, उन जैसा अल्लाह से मोहब्बत करने वाला कोई, उन जैसा अपने मामूल से मोहब्बत रखने वाला दुनिया में कोई नहीं है। ये हमारी तारीफ हो रही थी, तो हमें कैसा बनना चाहिए, हमें कैसा बनना चाहिए, हमें अल्लाह सुभान व तआला से सबसे ज्यादा मोहब्बत करने वाले हमें बने। चुनांचे माज़ समईन अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैब में आप अगर थोड़ी देर तहकीक करें कि ईमान के रुकनों में से एक रुकन इसमें है, यानी अरकानुल ईमान का जिक्र इसमें हो गया, ठीक है साहब। तो अरकानुल ईमान, ईमान की जो छह रुकन है, इन छह रुकनों को हमें याद कर लेना चाहिए थोड़ी देर के लिए, कि अल्लाह पर ईमान हो, अल्लाह के फरिश्तों पर ईमान हो, अल्लाह की किताबों पर ईमान हो, अल्लाह के नबियों पर ईमान हो, और आखिरत के दिन पर ईमान हो, और अच्छी बुरी तकदीर पर ईमान हो। बस समझ में आ गया, अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैब, यह हमारी सिफत है। अगर हमारा अकीदा मजबूत हो गया, माज़ सामईन आप गवाह रहे, जान भी लें कि जिस मुल्क में हम रहते हैं हिंदुस्तान में, इसके सारे मसाइल अल्लाह सुभान व तआला इस एक तौहीद को ना मानने की वजह से हमें इस किस्म की परेशानियों का शिकार कर रखा है। अगर अकीदा हमारा सही हो जाए तो अल्लाह सुभान व तआला सारी परेशानियों से दूर कर। लेकिन यही है कि कल जो शिर्कियात हमारे अंदर थी, बिदियात हमारे अंदर थी, आज भी वही शिर्किया पे अफाल हम कर रहे हैं, बिदाती अफाल का मुंतकिब आज भी हम हो रहे हैं, बल्कि औकाफ की करोड़ों की प्रॉपर्टी सिर्फ जिसके नाम पर है, शिर्क के नाम पर है, बिदत के नाम पर है, जिसके फायदे के खातिर आदमी शिर्क को छोड़ने के लिए तैयार नहीं है, बिदत को छोड़ने के लिए तैयार नहीं, साल में एक दो बार ही सही वो महफिल बनवा पूरा सजा कर जो है लोगों को लाकर हुकूमत को यह बात करवाता है कि हम शिर्क को जिंदा रखें। बहुत से लोग होते हैं उसके दिल में शिर्क नहीं है। मैंने कुछ लोगों से पूछा कि क्यों करते हैं, मालूम है उनके दिल में शिर्क नहीं है, प्रॉपर्टी बचाने के लिए। अल्लाह सुभान व तआला फरमाया लेकिन अशरकता लाया बदन अमल, अगर एक आदमी जिंदगी भर तौहीद
के अल्फाज कर दिया, क्या होगी उसकी जिंदगी? क्या वो इस्लाम पर मरेगा, तौहीद पर मरेगा? नहीं ना। और वही आदमी शिर्क पर कायम रहा, मरते वक्त उसकी जुबान से जो है कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह आ गया, उसकी जिंदगी बन गई, उसका बेड़ा पार हो गया, है क्या? तो ईमान की दौलत से बढ़कर कोई भी दौलत नहीं। ये जमीन और जायदाद या औकाफ उसको बचाने के चक्कर में शिर्क की तरवीज करना और उसको प्रचार करने की कोशिश करना, यह बहुत बड़ा जुर्मा है। समय सुनाचे अल्लादीना युमिनूना बिलगैब, ईमान की हिफाजत होनी चाहिए, हमारे ईमान की हिफाजत होनी चाहिए। उसके बाद माजा सामाई वह यकीनुस्सला, क्या करते हैं मोमिन की सिफत क्या है, अच्छे मोमिन की सच्ची सिफत क्या है, वो नमाज को कायम, वो नमाज को कायम करते हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला कुरान में सिर्फ नमाज पर ही पूरी तकदीर खत्म हो जाएगी, इतनी अहमियत की हामिल नमाज। अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाया वह हम अला सलातिन दाइमा, लेकिन मुदावमत यानी कुछ दिन पढ़िए, दस दिन पढ़िए, एक हफ्ता पढ़िए, एक महीना पढ़िए, एक साल पढ़िए, उसके बाद छोड़िए। क्या भाई क्यों छोड़ दिए? मैं देखा एक महीना, देखा एक हफ्ता, देखा एक साल, देखा मुझे कुछ ज्यादा फायदा नहीं हुआ, मेरी मुरादें पूरी नहीं हुई, तो मैंने छोड़। सामीन थोड़ी देर के लिए आप सोचें कि हमारे जिस्म के अंदर जो आजा अल्लाह सुबहाना तला ने रखे हैं, इनकी अगर कीमत लगा ले आप थोड़ी देर के लिए, तो नहीं लगाते अलग, या ये आजा खराब हो जाए और इसका बदल आप लाना चाहें, हाथ नहीं हाथ का बदल आप लाना चाहें, आंख नहीं आंख का बदल आप लाना चाहें, पैर नहीं पैर का बदल आप लाना चाहें, दिल्ली नहीं दिल्ली का बदल आप लाना चाहें, गुर्दा नहीं गुर्दे का बदल आप लाना चाहें, कोई भी चीज, बल्कि सर का बाल नहीं बाल लाना चाहें, तजुर्बा जिनका है मालूम है लाखों करोड़ों हो जाते हैं लेकिन वो चीज वापस नहीं आती, मुमकिन नहीं। अल्लाह सुबहाना तआला की पैदा की हुई चीजें हैं, फिर बताइए वो लोग जो भगवान होने का दावा लोग उनके मामले में करते हैं, उन्होंने क्या किया, किस चीज को उन्होंने पैदा किया, किस चीज को उन्होंने याद किया, सारी की सारी दुनिया तो दुनिया का दर्रा दर्रा अल्लाह सुबहाना तआला का बनाया हुआ, अल्लाह सुबहाना तआला पैदा किया, फिर दूसरों ने क्या किया, कैसे वो मामूल हो गए। चुनांचे माअज़ समय नमाज का क़ियाम वल्लज़ीना अला सलातिहिम दाइमून, कि वो नमाज पर मुदावमत करते हैं, वल्लज़ीना अला सलातिहिम युहाफिज़ून, वो नमाजों की हिफाजत करते हैं, वल्लज़ीना फी सलातिहिम खाशिऊन, वो नमाजों में खुशू और खुदू का इहतमाम। लेकिन देखिए कुछ सिफात है, इसकी तफसील तो बताने की जरूरत नहीं है। तो अरकान इस्लाम में से एक रुकन यहाँ आगे तो क्या हो गया, अरकान इस्लाम को भी थोड़ी देर के लिए हम याद कर सकते हैं। क्या है, शहादतें, अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न मुहम्मदन रसूलुल्लाह, नमाज का कायम करना यानी गवाही, दो बातों की गवाही, नमाज का कायम करना, ज़कात का देना, रमजान के पूरे महीने के रोजे रखना, और जिनके पास इस्तेआत है वो अल्लाह के घर का हज करना, ये कहे पांच अरकान इस्लाम है। ये मोमिन की सिफत, ये मोमिन की सिफत है, जिसमें एक और रुकन का भी जिक्र अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमा दिया है, वह मिम्मा रज़क़नाहुम युन्फिकून, जो कुछ हम उनको दिए हैं उसमें से वो खर्च करते हैं। ये खर्च करना ज़कात भी है, ये तो जरूरी है, ज़कात को हमें देना ही। आप जान जाए यकीन कर लें कि हमारे पास जो माल अल्लाह ने दिया है, माजी में अगर आप थोड़ी देर के लिए देख लें, बचपना थोड़ी देर के लिए याद कर लें, यानी तो हमारे जो वालिद थे उनकी जिंदगी को थोड़ी देर के लिए याद करें कि क्या हमारे पास बहुत सारी नियमतें ऐसी आपको मिलेंगी कि कोई भी नियमत हमारे पास नहीं थी, लेकिन आज उन नियमतों की भरमार है अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास। वो चीजें जब कभी कभी खरीद कर खाते थे, आज उसके बगीचे लगाता है, हर घर के पास छोटा बगीचा, जब चाहे मौज तोड़ लो, जब चाहे नारंगी तोड़ लो, जब चाहे आम तोड़ लो, यानी ये दौलत कहां से मिली है, नेमतें कहां से मिली है, ये अल्लाह सुब्हानहू व तआला की देन है, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमें दिया है। तो अगर इन पर सही तरीके से हम ज़कात निकालते, सही तरीके से ज़कात निकालते हैं, तो हमारे रिश्तेदारों से जो हमें कुछ नाचाकी बोल सकते आप, दिल की भड़ास बोल सकते हैं, मतलब नाराजगी, अगर ये ज़कात
पड़ोस में हम तकसीम करें, हमारे अपने रिश्तेदारों में तकसीम करें, उस पर अगर हो सके तो और सबका खैरात करके उनके मसाइल को, उनके मशाकिल को हल करने के लिए अगर हम आगे बढ़े तो देखिए कीना कपट जो रिश्तेदारों के दरमियान है वो खत्म होता है। चुनांचे नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत ही अच्छी बात फरमाई, वो ये कि अच्छा जो रिश्तेदार है उसके साथ अच्छा करना नहीं। आप ये सुने होंगे कि जो रिश्तेदारी को तोड़ रहे हम उससे जोड़े, नहीं, यहां एक और बात कही जा रही, एक और बात कही जा रही है वो ये काशह का लफ्ज अल्लाह ने अल्लाह के रसूल ने इस्तेमाल किया कि आप उसके उसका भला सोच रहे हैं, उसकी मदद कर रहे हैं, उसकी मुसीबत को या मुश्किल को दूर करने के लिए जितना आपसे हो सके आप खर्च करने के लिए पूरे दिल से खुलूस के साथ आप अल्हम्दुलिल्लाह आगे बढ़ रहे हैं, लेकिन वो आपके पीठ में सुराग हो गई। आपको खत्म करने की कोशिश कर रहा है, जादू बोल सकते हैं, दवा बोल सकते हैं, क्या क्या चीजें आपको मालूम है, इलाकाई तौर पर आप जानते हैं इसकी क्या हकीकत है, वो हमें जान लेना चाहिए। लेकिन एक पैसे वाला किसके घर खाना खाने के लिए डरता है तो उसमें क्या मिला था? इसके घर जाने के लिए अपना काम जादू करता था, एक बात गुजारने के लिए ऐसी हालत बन गई। तो इसकी वजह यही है कि हमारे अंदर भी उनको कबूल करने की उसत नहीं है, उनके अंदर हमें समझने की जो है ताकत नहीं है। हमें चाहिए ऐसा जो आदमी इतना सख्त है, हमारे जान के दर पर हमारा दुश्मन है, उसके साथ का मामला सबसे पहले हमारे रिश्तेदार, हमारे बच्चों पे अप्लाई करना चाहिए। हो सकता है वो हमारा दुश्मन हो सकता है वो हमें नहीं समझता हो सकता है वो ये समझता हो कि उसका हक हमने खाया है कि ऐसा भी हो सकता है, गलतफहमी भी हो सकती है। अगर हम उसके साथ इज्फा बिल्लती ही अक्सर का मामला करेंगे, उससे सुलूक का मामला करेंगे, तो इंशाअल्लाह वो दुश्मनी वो अदावत जो है मोहब्बत में बदल जाएगी, ऐसे बदलेगी कि अन्नहु वलीयुन हमीद के वो तुम्हारा जिगरी दोस्त बन जाए, वो आकर तुम्हारे सामने खड़ा हो जाएगा। अगर तुम्हारे जान का कोई दुश्मन है उस दुश्मन को सबसे पहले उससे मुकाबला करना। आपको मालूम उमर रज़ी अल्लाह तआला तलवार लेकर निकले थे कत्ल करने के लिए, तलवार लेकर निकले थे कत्ल करने के लिए, नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या मालूम नहीं था क्यों आ रहे हैं? तेवर से तो पता चल ही जाता था कि क्यों आ रहे हैं, लेकिन नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया तेवर ये बता रहे हैं कि इरादा कत्ल ले, तलवार ले उनके हाथ में आते हैं, उसके बाद वो अल्हम्दुलिल्लाह कलमा पढ़ लेते हैं। उसके बाद उमर रज़ी अल्लाह तआला कैसी दिफा करते हैं जिंदगी भर, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आप पढ़ चुके हैं, रत्ती भर की बात में अगर कोई कह लेता फौरन तलवार खींच लेते हैं उमर रज़ी अल्लाह तआला। ये होती है उसने मामले की, मामले का असर यह होता है। चुनांचे माज़ासामईन इन्फाक की बहुत बड़ी अहमियत है, खासकर हमारे अपने रिश्तेदारों में भी और ज़कात की। उसके बाद अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने फरमाया والذين يؤمنون بما انزل اليك وما انزل من قبل, ठीक है, अगर गुज़िश्ता अंबिया पर क्या चीजें नाज़िल हुई शायद इसका इदराक हमें नहीं है, हमें मालूम भी नहीं, लेकिन मुअज़्ज़ज़ सामईन नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अल्लाह ने क्या नाज़िल किया ये हमें मालूम। तो अल्लाह सुब्हानहु व तआला कुरान में फरमाए हैं, फरमाते हैं कि तुम उस वक्त तक मोमिन नहीं बन सकते जब तक तुम्हारे जिंदगी के हर मामले में मेरे नबी को तुम जो है आखिरी फैसले के तौर पर बोलना था। हत्ता युहक्किमुक का फीमा शजर बैना, कोई भी मामला, वो माली मामला हो सकता है, मामले का मामला हो सकता है, खानदानी मामला हो सकता है, आल आयाल का मामला हो सकता है, कुछ भी होता है, जमीन जायदाद का मामला हो, हर मामले में हमें आखिरी फैसला किसका होना चाहिए? नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का होना चाहिए। लेकिन जहां नरम मामला होता है या जहां मीठा मीठा मामला होता है, वहां सुन्नत को भी ले लेते हैं, कुरान को भी ले लेते हैं, सारी चीज हमारे होती है। लेकिन जहां अपनी मफाद का मामला होता है, जहां माल का मामला होता है, जमीन जायदाद का मामला होता है, कोई कुरान के ताल्लुक से नहीं पूछता, कोई हदीस का हुक्म नहीं पूछता, कोई नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को कोई नहीं पूछता, तो हम क्यों इन सिफात से महरूम कि अगर हमने अल्लाह की मखलूक पर रहम किया तो अल्लाह हम पर रहम करेंगे? कई बार सुन चुके हैं ना, कई बार सोचा है। अगर ये रहम अपने रिश्तेदारों से करें, हकदारों से करें,
जो हमारे वारिसीन हैं उनके साथ इरहम का मामला है, जो उनका हक है उनको हम दें, तो अल्लाह सुभान तआला की रहमत हमारे साथ नहीं होगी, अल्लाह सुभान तआला की रहमत की बरकत हम पर नहीं बरसेगी, जरूर बरसेगी। तो माअज़ सामईन यहां अल्लाह सुभान तआला फरमाते हैं वल्लज़ीना युमिनून बिमा उंज़िला इलैहि, जो शरीयत है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपको दी गई है, इस शरीयत की पासदारी ये अच्छे मोमिन की सच्ची सिफात, अच्छे मोमिन की सच्ची सिफात है। ये पांच सिफात का जिक्र करने के बाद अल्लाह सुभान व तआला फरमाते हैं वमा उंजिला इलैक वमा उंजिला मिन कब्लिक व उलाइका हुमुल मुहतदून। और सिफात क्या है, जो मुस्ता अंबिया हैं उन पे दो चीजें नाजिल उनको भी हमें एक्सेप्ट करना है, ईमान लाना है, अगर चाहे कि इत्तिबा नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत की हमें करनी तो हमें जुबान का राजी नहीं करनी चाहिए। अगर मामला हमारा यहूद के साथ है, अगर मामला हमारा नसारा के साथ क्रिश्चियन के साथ है तो गुनहगार वो हो सकते हैं, उनका उनके आमाल हो सकते हैं, लेकिन जिस नबी को वो मान रहे हैं, जिस नबी के ताल्लुक से उनका गलत अकीदा है, उस नबी को हम गलत सलत कहें, उस नबी की शान घटाने की कोशिश करें, ये मुस्लिम का सेवा नहीं है, ये मुस्लिम की सिफत नहीं है। उसके बाद अल्लाह सुभान व तआला फरमाते हैं कि ये वही लोग हैं जो राह रास्त पर। तो माज़ा सामईन सिफात बहुत सारी सिफात हैं कुरान और हदीस की रोशनी में, यानी आप कह सकते हैं कि हजारों की सिफात अल्हम्दुलिल्लाह मोमिनीन की सच्ची सिफात है। बहरहाल वक्त की किल्लत की वजह से इन्हीं कुछ सिफात पर मैं अपनी बात को खत्म करने की कोशिश करूंगा। हमें चाहिए कि हम कम से कम जो सिफात बयान हुई उसके साथ जो सिफात हम शुरू में जिक्र करते हैं, कम से कम सिफात कम से याद रखें, इनको याद रखकर इन सिफात का आमिल बनने की कोशिश करें, क्योंकि इसके बाद अल्लाह ने सर्टिफिकेट दिया, इन पांच सिफात के बाद अल्लाह ने सर्टिफिकेट दिया। वो सर्टिफिकेट क्या है, उलाइका हुमुल मुफ्लिहून, उलाइका अला हुदा मिन रब्बिहिम, ये अपने रब की तरफ से राह रास्ता है, किसी दूसरे की तरफ से नहीं, अपने रब की तरफ से राह रास्ता पर है। वो उलाइका हुमुल मुफ्लिहून, दुनिया व आखिरत में यही कामयाब, तो कामयाबी कामरानी भी अल्हम्दुलिल्लाह हमें मिल रही है और साथ में राह रास्ते भी अल्लाह सुभान व तआला हमें दिखा रहे हैं। बहरहाल माज़ा समय कई सिफात मैंने कर रहा हूँ, लेकिन वक्त फिलहाल की मैं बिना उसको किए तो नहीं आप खत्म करते हैं। अल्लाह सुभान व तआला की जात से दुआ है कि अल्लाह सुभान व तआला खैरुल कलाम मा खल्ला व ज़ाल रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, के बेहतरीन बात वो है जो छोटी है कहने के लिए लेकिन जो भली भली है, तो अल्हम्दुलिल्लाह ये भली बातों का अल्लाह सुभान व तआला अपनाने की अपनी जिंदगी में लाने की तौफीक अल्लाह सुभान व तआला करने वाले दोस्तों सुनने वाले आपको हम सबको अल्लाह सुभान व तआला अता फरमाए। आमीन।